أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري. ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف، بڑائی، بزرگی، ہر قسم کی جانی، مالی، زبانی اور بدنی عبادتیں صرف اور صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہے کہ جس نے ہم سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے اس لیے برپا کی، یہ جن و انس کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کر کے اپنا اللہ رب العالمین کے پاس مقام بنا لے سکیں اور کامیاب ہو جائیں. اور اللہ تعالیٰ نے ہم پر عبادت کے لیے پیدا کر کے، عبادت کی طرف ہم کو رہنمائی کر کے اللہ نے ہمارے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی اس مختصر سے حمد کے بعد درود و سلام کا نزول ہو میرے اور آپ کے، سب انسانوں کے، سارے انسانوں کے آخری نبی حضرت محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ رب العالمین نے جنہیں ساری کائنات کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا کر کے آپ کو مبعوث فرمایا. آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر ہی نبوت ختم ہو چکی ہے، میرے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. اس مختصر سی حمد و صلات کے بعد عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جی بعثت فرمایا. ان بعثت کے مقاصد میں سے ایک اہم ترین مقصد، ایک بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے گول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ، اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ آپ لوگوں کو، ان کے دلوں کو، ان کے نفسوں کو پاک کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دعا سکھلائی، حضرت دعا بتائی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اور اللہ تعالیٰ نے سورہ جمعہ میں یوں فرمایا کہ ہو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہی اللہ ہے جس نے تمہارے امیوں میں سے ایک رسول بنا کر کے بھیجا جو اللہ کی آیتیں پڑھ کر کے سناتا ہے اور تمہارے نفسوں کو پاک کرتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کے نفسوں کو تزکیہ کرنے، غلط عقیدے، گندے عقیدوں سے ان کو پاک کرنے، اللہ کی عبادت کی چھوڑ کر کے جو پتھروں وغیرہ کی عبادت کرتے ہیں ان کو سمجھانے کے لیے اور ان کو بتانے کے لیے کہ جو ہے ایک اللہ کے خالق کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، جو تمہارا خالق ہے، تمہارا سچا معبود ہے، حق معبود وہی ہے
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل۔ سورہ حج کی آیت نمبر 60 میں اللہ نے فرمایا، یہ بات اس لیے کہ اس وجہ سے دنیا سب قائم ہے کہ اللہ حق ہے، سچا معبود ہے، اور اللہ کے علاوہ جتنے بھی لوگ معبود سمجھ لیے ہیں وہ باطل ہیں، قرآن گواہ، قرآن کہہ رہا ہے جتنے بھی معبود لوگوں نے بنا لیے ہیں وہ سارے کے سارے باطل ہیں۔ اللہ خالق ہمارا یہ کہہ رہا ہے، اللہ خالق ہمارا یہ کہہ رہا ہے کہ میں ہی سچا معبود ہوں، میرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے۔ اسی عبادت کی طرف بلانے کے لیے سارے پیغمبروں کو اللہ نے بھیجا، سارے پیغمبروں کے دعوت، سارے پیغمبروں کی جو ہے انویٹیشن یہی تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلائیں، لوگ اللہ کی عبادت کریں، سب اللہ کے بھکتڑو ہو جائیں، ان کی اللہ کی بھکتی کرنے والے ہو جائیں، اللہ کی عبادت کرنے والے بن جائیں۔ اسی لیے سارے پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر قوم میں رسولوں کو بھیجا، کیا مقصد سے بھیجا؟ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، ایک اللہ کی عبادت کریں، شیطان کی عبادت سے دور ہو جائیں۔ تو اسی مقصد کے لیے سارے پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا۔ آج برادران اسلام اور خواتین اسلام، آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع تزکیہ نفس، نفس کو پاک کرنا۔ نفس عربی میں کہتے ہیں، نفس بولے تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن اردو میں ہم اس کو ذرا سمجھا کر کے کہیں گے تو انسان کی اپنی ذات، خودی، انسان کا سیلف، انسان کا اپنا سیلف، اس کو پاک کرنا ہے۔ اسے پاک کرنا انسان کے لیے، عبادت کرنے والے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ وہ ہر قسم کی برائیوں سے، ہر قسم کی حسد سے، تکبر سے، ظلم سے، بڑے بڑے گناہوں سے، اور ہر قسم کی برائیوں سے جسے اللہ ناپسند کرتا ہے، اسے اپنے نفس کو، اپنے اندر کے انسان کو سدھارنا، جس کو ہم اپنی حیدرآبادی لینگویج میں کہیں گے تو اندر کے انسان کو درست کرنا، نفس کو درست کرنا، پاک کرنا کیا ہے؟ اندر کے انسان کو پاک کرنا ہے۔ اگر اندر کا انسان ہمارا پاک ہو گیا تو ہم ہر برائی سے خود بخود دور ہو سکتے ہیں، ہر گناہ سے بچ سکتے ہیں، ہر برائی سے اپنے آپ کو بچا لے سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈیوٹی دے کر کے بھیجی کہ ان کو جو ہے ان کے نفسوں کو پاک کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے دلوں کو پاک کرتے ہیں، ان کے نفسوں کو پاک کرتے ہیں۔ نفس انسان کے اندر جو ہے برائی کا بھی حکم دینے والا ہے، نفس انسان کو برائی کا حکم دینے والا بھی ہے، نفس انسان کو برائی کا حکم دینے کے بعد پھر ملامت بھی کرنے والا ہے۔ پھر کچھ نفس ایسے بھی ہیں جن کو جو ہے اللہ رب العالمین، جس کو یہ نفس ملا اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ ہم سب کو وہ نفس دلائے، اور وہ نفس مطمئنہ ہے کہ جو کبھی برائی کا حکم دیتا ہی نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نفس کی تین قسمیں بتائی ہیں، نفس امارہ، نفس لوامہ، اور نفس مطمئنہ۔ قرآن کی آیتوں میں تینوں جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، 12ویں پارے میں سورہ یوسف میں فرمایا، وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَن رَّحِمَ رَبِّي، میں اپنے نفس کو مبرہ نہیں قرار دیتا، نفس تو برائی کا حکم دیتا ہے، یہ اس کا کام ہے، یہ نفس امارہ ہے۔ اور نفس لوامہ سورہ قیامہ کی 2ویں آیت میں، 2ری آیت میں اللہ نے فرمایا، لَا أُقْسِمُ بِيَوْمِ الْقِيَامَةِ وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ، قسم ہے قیامت کے دن کی، اور قسم کھاتا ہوں میں نفس لوامہ کی، ملامت کرنے والے نفس کی۔ اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اس کی امپورٹنس ہی بڑھ جاتی ہے، وہ اہم ہوتا ہے، نفس لوامہ بہتر ہے، اچھا ہے۔ کیسے؟ گناہ کرنے کے بعد انسان کو ملامت کی طرف لے جاتا ہے، یہ گناہ تو نے کیوں کیا، انسان تجھے جہنم کی طرف لے جانے والا گناہ ہے، یہ غلطی تو نے کیوں کر بیٹھی، یہ گناہ تو نے کیوں مرتکب ہوا اس گناہ کا، تو یہ نفس اندر سے ملامت کرتا ہے۔ تو ملامت جیسے ہی ہو جاتی ہے تو آ کر کے بندہ ہے رب العالمین کا بندہ اللہ کے سامنے 2 رکعت نماز پڑھ کر کے توبہ اور استغفار کر لیتا ہے، بہتر ہے نا بھائی؟ یہ نفس لوامہ ایک لحاظ سے بہتر ہے، بہتر ہے اس لیے کہ گناہ کے بعد تو کم سے کم ملامت کر کے اس کو رب کی طرف رجوع ہونے پر مجبور کر دیا، غلطی ہو گئی، غلطی ہونے کے بعد اس کو اللہ کی طرف رجوع ہونے پر مجبور کرتے ہوئے ملامت کیا، اس نے اس کے دل میں ایک قسم کا ملال پیدا ہو گیا، میں نے یہ گناہ کیوں کیا، معافی مانگ لینا چاہیے، میں نے اس کو ناحق تھپڑ مارا، ارے بھائی میں غلطی کیا، معاف کر لو میرے بھائی، غصے میں آ کر کے میں نے مار دیا، معاف کر دے گا وہ۔ ملامت کرنے والا نفس یہ بھی اچھا ہے، لیکن اس سے بہترین نمبر 1 گریڈ کا نفس وہ ہے
जिसके ऊपर हमेशा फरिश्ते लगे रहते हैं, अल्लाह के फरिश्ते उसके ऊपर लगे रहते हैं, एंजल्स अल्लाह के दूतलु उसके ऊपर कायम रहते हैं, और वो फरिश्ते हमेशा उसको बुराई से रोकते रहते हैं और नेकी की तरफ ही कोई शैतान उसके करीब आए बुराई की तरफ मलामत ऐसे नफ्स के पास आने नहीं देते, फरिश्तों की जमात उसे लगी रहती है, और वो नफ्स नफ्स मुतमइन्ना है, नफ्स मुतमइन्ना ऐसा नफ्स जो इंसान को बुराई का हुक्म देता ही नहीं है, हमेशा अल्लाह की इताअत में, अल्लाह की रज़ा में, अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की चाहत में, अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने वाले कामों में लगा देता है, ये नफ्स नफ्स मुतमइन्ना है। और ऐसे नफ्स के बारे में अल्लाह ताला ने अल्लाह अकबर क्या खुशखबरी दी है, क्या खुशखबरी दी है, ज़रा उन आयात को सुनने से हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और दुआ निकलती है दिलों से कि अल्लाह हमारा भी नफ्स वैसे नफ्स बना दे, नफ्स मुतमइन्ना बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन नफ्स मुतमइन्ना के बारे में फरमाया, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया फ़दखुली फ़ी इबादी वदखुली जन्नती। ऐ नफ्स मुतमइन्ना, ऐ गुनाहों से पाक रहकर के ज़िंदगी बसर करने वाली नफ्स, तू जन्नत में दाखिल हो जा। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया, अपने रब की तरफ राजी बराजा खुशी बखुशी हैप्पी के साथ तो रब की तरफ रुजू हो जा, पलट जा रब की तरफ और मेरे नेक बंदों में दाखिल हो जा, शामिल हो जा, मिल जा मेरे नेक बंदों से और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा तू। अल्लाह ताला इस नफ्स मुतमइन्ना को ये बात कहेगा। तो इंसान जो है तीन किस्म के लोग हैं दुनिया में, एक नफ्स अम्मारा की बात सुनने वाले हैं, तो कुछ लोग नफ्स लवामा के मुस्तहिक हैं, नफ्स लवामा रखने वाले हैं, गुनाह कर लेते हैं बाद में मलामत करते हैं, और जो अल्लाह वाले हैं अल्लाह के अवलिया व अतकिया हैं वो नफ्स मुतमइन्ना के हामिल हैं, हमेशा अल्लाह की इताअत पर अपने जो है आपको कायम और दायम रखते हैं, ये इस्तिकामत वाले बंदे हैं, ये अल्लाह के दीन पर कायम रहने वाले बंदे हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है सबसे बड़ी तारीफ नफ्स मुतमइन्ना की फरमाई, और उसके बाद नफ्स लवामा है। नफ्स अम्मारा ये किसी किस्म का नाकारा है, ये बहुत नफ्स अम्मारा के बारे में फ़ारसी के एक शायर ने कहा है कि शेर निहंग व अजदा व शेर नर को मारा तो क्या मारा, निहंग व अजदा चीता को मारा, शेर को मारा, अजदे को मारा, क्या मारा भाई, कुछ भी नहीं मारा, तू बहुत बड़ा पहलवान नहीं है, सबसे बड़ा पहलवान तू उस वक्त कहलाएगा जब तूने अपने नफ्स अम्मारा को मारा, नफ्स अम्मारा को तूने कुचल दिया, बुराई की तरफ ले जाने वाले नफ्स को तूने अगर रोक लिया उसको और उसको मार करके उसको अपने ताबे बना दिया, अपने खुदी को जो है अल्लाह की ताबे बना दिया, रसूल की इताअत में लगा दिया, तो ये असल में जो है बहादुरी का काम है। तो किसी ने जो है शेर को मार करके कहा कि मैं बहुत बड़ा बहादुर हो गया, किसी ने बड़े अजदे को मार करके कहा कि मैं बहुत बड़ा बहादुर हो गया, तो वो शायर कहता है कि नहीं कोई बहादुरी नहीं, सबसे पहले हम मारना है तो अपने नफ्स को मारना, ये रोज़ा हमें नफ्स को मारने का तरीक़ा सिखाता है, ये रोज़ा हमें तकवे का दर्स देता है, ये रोज़ा हमें नफ्स अम्मारा को कुचलने का मौका देता है, और इसमें जो है हमें सिखाता है कि अपने नफ्स को कैसे पाक करें। अल्लाह ने यही मकसद बताया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवे वाले हो जाओ, नेकी वाले हो जाओ, नेकी की तरफ रग़बत करने वाले बन जाओ, इनाबत इल्लल्लाह तुम्हारी फितरत सानिया बन जाए, तवक्कुल अल्लाह ताला की तरफ तुम्हारा हो जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ तुम जो है बढ़ने वाले हो जाओ, अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करने लग जाओ। अल्लाह ताला ने जो है ये रोज़े का मकसद बयान फरमाया, वरना लोगों ने कुछ बेवकूफ़ लोगों ने यकीनन वो बेवकूफ़ हैं जिन्होंने ये समझ रखा है कि रमज़ान में वो सारे बैड डीड्स जो वो करते थे, गाना सुनते थे, नाच गाना सुनते थे, गलत गैर कामों में मुलविस थे, बुराइयों में मुलविस थे, जिना में मुलविस थे और बहुत सारी हराम कार्यों में मुलविस थे, उन तमाम को जो है रमज़ान के चांद देखने के बाद पुट ऑन द पॉज, पॉज पर रख दिया गया है, बेवकूफ़ लोग हैं, पॉज रखना नहीं है, आफ्टर रमज़ान प्ले, पॉज कर रखी हुई चीज़ क्या हो जाती है, फिर बटन दबाने से प्ले हो जाती है। तो लिहाजा ऐसे लोगों को तकवा नहीं हासिल होता, ऐसे लोगों के रमज़ान में कोई फ़ायदा नहीं है, जिन्होंने पॉज रखा था वो पॉज नहीं हमेशा के लिए तरक कर देना है, यही सबक सिखाता है रमज़ान हमें, बुराइयों से दूर रखाने का सबक सिखाता है। मैंने एक मिसाल स्कूल के बच्चों को जो है मिसाल देकर के समझाई, जो भी बैड डीड्स गलत काम
गुनाह के काम, हराम कारियाँ जो भी करते थे, अल्लाह की हराम करदा चीज़ें, उसको पास पर नहीं रखना है। आज हमने रमज़ान से क्या सीखा? रमज़ान की ये कदर है, रमज़ान की कदर ये है। हकीकत में ये रजम रमज़ान की कदर करने वाले नहीं हैं, वो औरतें रमज़ान की कदर करने वाली नहीं हैं। हम समझते हैं कि मेरी बहू कितनी पाकीज़ा है, कितनी अल्लाह वाली है। रमज़ान आ गया तो डिश कनेक्शन को जो है और सारे स्टार्स के सीरियलों को वगैरह को जो है बंद करके रख दिया, रमज़ान भर नहीं खोलना है, अम्मी जान बन गए। तो सास तारीफ़ कर रहे हैं कि मेरी सास मेरी बहू कितनी काबिल तारीफ़ है। फिर रमज़ान के बाद क्या करती है? वैसे ही बंद करके रख देती है तो तारीफ़ वाली है, रमज़ान के बाद खोलती है तो वो तारीफ़ वाली नहीं है, तारीफ़ वाली नहीं है वो, हमेशा के लिए तर्क कर देना है। हम रमज़ान की कदर कैसे समझें? रमज़ान के हद तक ही अल्लाह की तरफ जो रुजू होना, रमज़ान के बाद सारी हराम कारियाँ हमारे अंदर आ जाना, ये अल्लाह ताला ने रमज़ान की कदर ऐसे करने का हुक्म नहीं दिया। रमज़ान की कदर हमेशा के लिए हमारे अंदर तब्दीली आना, बदलाव आना, चेंजेस आ जाना, हमारी ज़िंदगी के अंदर इनकलाब आना, हम अल्लाह की तरफ रुजू होने वाले बंदे बन जाना, अल्लाह को राज़ी करने वाले बंदे बन जाना। अल्लाह को जो है महीना भर रमज़ान में अल्लाह को राज़ी किए, उसके बाद फिर नाराज़ वाले काम करेंगे, तो हमने हकीकत में रमज़ान की कदर नहीं की, हमने समझा नहीं रमज़ान की कदर को। तो बिरादरान इस्लाम और ख़वातीन इस्लाम, इस नफ्स का तज़किया करना बेहद ज़रूरी है। अल्लाह ने ख़सम खा करके इस नफ्स के बारे में फ़रमाया, वो नफ्स वमा सवाहा, और ख़सम है उस नफ्स की जिसको अल्लाह ताला ने दुरुस्त किया, उसको फजूरहा बुराई क्या है, गलत क्या है वो भी बताया, फअल्हमहा फजूरहा व तक़वाहा अच्छी चीज़ क्या है वो भी बता दिया। अल्लाह ने फरमाया वहदैनाहु नजदैन, हर इंसान को हमने दो रास्ते दिखाए हैं, चाहे इम्मा काफिर व इम्मा शकूरा, काफिर बन जा जहन्नम में चला जाएगा, या अल्लाह का कदरदान बन जा, अल्लाह ताला की नफ्स को जो है इबादत करके इस ज़िंदगी को कदर करके तो जन्नत में जाएगा। अल्लाह ताला ने इंसान पर जो है कोई जबर नहीं किया है, कोई जबर नहीं किया अल्लाह ताला ने, बता दिया है अल्लाह ताला ने कि कौन जो है जन्नत में जाने वाला है और कौन से काम से मैं जन्नत में जाने वाले आमाल से मैं पसंद करता हूँ, वो अल्लाह ताला ने साफ तौर पर वाज़ेह कर दिया है। तो अल्लाह ताला ने जो है फरमाया व नफ्स मा सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब हो गया वो इंसान जिसने अपने नफ्स को पाक किया, अपने नफ्स का तज़किया कर लिया, अपने नफ्स को क्लीन और नीट कर लिया गुनाहों के कामों से, अल्लाह की नाफरमानी से, अल्लाह की नाराज़गी से, अपने आप को जिसने पाक कर लिया वो कामयाब हो गया। वक़द ख़ाबा मन दस्साहा, जिसने उसको गुनाहों में मिट्टी में मिला दिया, गुनाहों में मुलव्विस कर लिया, वो नुकसान में हो गया, वो ख़ाइब व ख़ासिर हो गया, वो लूज़र्स में से हो गया, उसे कोई फ़ायदा नहीं रहेगा कल क़यामत के दिन। तो अल्लाह ताला ने दोनों चीज़ें इंसान को बताई, इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने नफ्स का इस रमज़ान के मोहतम बिशान महीने और इस सब्र वाले महीने और इस इताअत वाले महीने में हम जो है यानी अपने आप को अपने नफ्सों का तज़किरा करें। ये एतिकाफ़ हमें क्या बताता है? ये एतिकाफ़ हमें यही बताता है कि दुनिया के बेजा झमेलों से दूर रह करके अल्लाह से लव लगाना, अल्लाह से करीब हो जाना, अल्लाह की खुर्बत हासिल करना, अल्लाह के नज़दीक हम बन जाना, अल्लाह के मुकर्रबीन बंदों में से हमारा शुमार हो जाना, यही हमें एतिकाफ़ भी सिखाता है। तो अल्लाह ताला ने जो है नफ्स के तज़किए की बार बार तालीम दी, और हदीस में नफ्स का तज़किया सबसे पहले इखलास से पैदा होता है। हम नफ्स का तज़किया करना चाह रहे हैं, इखलास को सबसे पहले पैदा करना है, इखलास सिंसेरिटी, लिल्लाहियत, रब की रज़ा, उसकी खुशी, उसकी जो है उसके चेहरे की खुशी हासिल करना, वो राज़ी हो जाना मेरे से। हर अमल में ये अमल दाखिल हो जाए तो फिर उसका छोटा अमल भी उसके लिए नजात का बाइस होगा। अय्यूब सख्तियानी कहते हैं, ताबई हैं, जिसका अमल थोड़ा ही क्यों ना हो, अगर उसके थोड़ी देर के लिए इखलास हो जाए, अल्लाह उसको कबूल कर ले, वो छोटे ही अमल की वजह से अल्लाह उसको जन्नत का हकदार बना सकता है। इखलास इतनी बड़ी चीज़ है, इखलास अमल में, इखलास अमल करना मुश्किल काम नहीं है। और एक याकूब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अमल करना मुश्किल काम नहीं है लोगों, अमल में इखलास लाना ये मुश्किल काम है। अमल करना मुश्किल काम नहीं है, लोग समझते हैं कि अमल करना मुश्किल है, अमल करना मुश्किल नहीं है, अमल में इखलास लायक लेकर आना, लिल्लाहियत आ जाना, खुलूसियत आ जाना, रब की रज़ा आ जाना, ये असल है अमल के अंदर, यही असल मतलूब है। चाहे वो अमल बड़ा हो या छोटा, अल्लाह ताला को ये नहीं सरोकार। एक शख्स ने कुत्ते को, एक जानिया ने कुत्ते को पानी पिलाया
अल्लाह ने इखलास के साथ किया गया उस अमल को वजह से उसे जानिया को बख्श दिया, जन्नत का हकदार बना दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो अल्लाह को इखलास वाला अमल पसंद है। इखलास इस्लाम का वन थर्ड, इस हदीस को इन्नमल आमाल बिन्निया जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 16 साल किताब लिखे, पहली हदीस उन्होंने यही लाई ताकि मैं ये हदीस जो लिख रहा हूँ इखलास से मैं लिखूँ, नबी की सही हदीसों को सुन्नतों को मैं जमा कर रहा हूँ, मेरे अंदर सबसे पहले इखलास आना ज़रूरी है। अगर इखलास नहीं आया मेरे अंदर तो ये हदीस की किताब लिख कर के क्या फ़ायदा। इमाम बुखारी भी नहीं सोचे थे होंगे कि मेरी किताब इतनी आम कबूल आम हो जाएगी, यकीनन वो भी ऐसा नहीं सोचे थे। उनका इखलास है कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इमाम बुखारी हर कस्बे हर मदरसे में हर मकतबे फ़िक्र के मदरसे में उसकी पढ़ाई की जाती है। सबसे पहले हदीस उन्होंने इन्नमल अमलु बिन्नियात की लाई। इमाम नववी फरमाते हैं ये हदीस सुलुसुल इस्लाम है, वन थर्ड ऑफ द इस्लाम है। नीयत को खालिस करना वन थर्ड ऑफ द इस्लाम है, इस्लाम का तिहाई हिस्सा है, सुलुस हिस्सा है। क्योंकि किसी आदमी को कहा जाए कि तुम बगैर नीयत के अमल करो, बोल तो कर नहीं सकता कुछ भी, हम नीयत न करो, अच्छी नीयत नहीं बुरी नीयत नहीं कर सकता। या तो उसके अंदर दिखावे की नीयत होगी या तो अल्लाह की रजा के लिए होगी। तो नीयत बहुत अहम ज़रूरी है नफ्स की तज़किए में। और इसी तरह एक इंसान बहुत बड़ा अमल की बहुत बड़े अमल की बदौलत उसे जो है कुछ फ़ायदा नहीं होता, कभी कभी छोटा अमल इखलास के साथ कर लेता है तो अल्लाह ताला उसी पर उसको निजात देता है। मुबाहात भी अच्छी नीयत करने से इताअत बन जाती हैं। मुबाहात कहते हैं खाना खाना, रोज़ा इफ्तार करने के बाद खाना खा रहे हैं, मुबाह है, जायज़ है। लेकिन यही जायज़ नीयत अगर उसकी हम ये कर ले कि अल्लाह इफ्तार के बाद मैं जो खाने जा रहा हूँ, खाना खा रहा हूँ, कुछ भी खा रहा हूँ, इसके अंदर ताकत आएगी, इसके अंदर ताकत आएगी तो मैं इबादत में खड़े होने के लिए मेरे जिस्म में कुव्वत पैदा होगी, ये नीयत करके खाए तो उसके लिए इबादत हो जाती है, उसका खाना भी इबादत है। है कोई ऐसा दीन और धर्म जिसमें एक लक्मे को बीवी बच्चों को हलाल कमाई से खिलाने को सवाब कहा गया हो? सही बुखारी की रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हत्ता लक्मत अल्लती तजअलु फी इमरातिका फहिया लका सदका, यहाँ तक कि वो लक्मा जो तुम अपनी हलाल कमाई से, कंडीशन है ये, कंडीशन नहीं बोल रहा, हलाल कमाई से तुमने अपनी बीवी को एक लक्मा भी खिलाया, तुम्हारे बच्चों को एक लक्मा भी खाया, तुम्हारी बीवी ने तुम्हारी कमाई से एक लक्मा भी खाया, तो एक लक्मे पर एक नेकी लिखी जाएगी। कितने लक्मे खाते हैं हम गिल्ले से बैठो अपनी बीवी के, उतनी नेकी अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाएगा। ये दिन इस्लाम के इखलास और नीयत की बरकत है, ये सच्ची नीयत की ये बरकत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। और यहाँ तक कि आपने ये भी फरमाया वफ़ी बुज़ी अहदिकुम सदका, लोगों तुम्हारे शर्मगाहों में भी नेकी है। सहाबा ताज्जुब से पूछे ये बात, सब आज के माहौल में अगर कोई सुनेगा तो क्या खुतबे जुमा में कैसी बात बोल रहे हैं, शर्मगाह में भी नेकी है बोल रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पूछे तुम्हारे शर्मगाह में भी नेकी है, हराम से अपने आप को बचाओ, निकाह करके हलाल तरीके से इसको इस्तेमाल करो तो इसमें भी तुम्हारे लिए अजर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने है कोई दीन और धर्म ऐसी तालीम देने वाला, ऐसी बात बताने वाला कि इंसान हराम कारियों से, जिनाकारों से, अडल्ट्री से बच करके अपनी बीवी से ताल्लुक़ रख करके, कायम रख करके हलाल तरीक़े को अपनाता है, अल्लाह उसके ऊपर भी अजर अता फरमाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ऊपर भी सवाब लिखता है। बस नीयत उसकी ये होनी चाहिए कि मैं हराम से बचने के लिए। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो नौजवान जो हरामकारी से बचने के लिए निकाह करता है तो अल्लाह अपने ऊपर वाजिब कर लेता है, अल्लाह अपने ऊपर मैंडेटरी कर लेता है कि मैं उसकी मदद करना मेरे ऊपर वाजिब हो गया, मैं वाजिब है मेरे ऊपर कि मैं उसकी मदद करूं, अल्लाह ताला खुद फरमाता है। तो बिरादरान इस्लाम नीयत तज़किए नफ्स के लिए बेहद ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने नीयत के नफ्स के तज़किए के लिए उसके बाद इल्म का हासिल करना है। इल्म क्या है? क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल है, अल्लाह की बात, रसूल की बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, इसका इल्म हासिल करना। मैं युरीदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क्किहु फ़िद्दीन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है, अल्लाह जिस बंदे के साथ भला चाहता है, भलाई करना चाहता है, ऐसे बंदे को अल्लाह ताला दीन की समझ उसे अता फरमाता है, उसको फ़िक्र फ़िद्दीन अल्लाह ताला उसे अता फरमाता है, तफ़क्कुह फ़िद्दीन अल्लाह उसे अता फरमाता है। और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सलक तरीक़न यल्तमिसु फ़ीही इल्मा सहल अल्लाहु लहु बिही तरीक़न इलल जन्ना, जो जो आदमी इल्म दीन हासिल करने के लिए जो अपने रास्ते को तय करता है तो गोया कि वो जन्नत के रास्ते को तय कर रहा है, अल्लाह उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान फरमाता है। आज ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को दीन इल्म भी सिखाएं, दीन का इल्म दें उन्हें, वरना जो है अगर वो जाहिल रहेंगे तो माँ बाप ने अपनी तरबियत में नक्स किया, कमी कर दी। लिहाजा इल्म दीन के ज़रिए से जो है आदमी के जो है
یعنی نفس کا تزکیہ کرتا ہے. علم علم کی دو قسمیں, حضرت عبادہ بن صامت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن بصری تابعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علم دو طریقے کا ہے, علم دو طریقے کا ہے. ایک علم انسان کا لسانی علم, زبانی علم, قرآن اچھی تلاوت کر رہا ہے, ایسی تلاوت کر رہا ہے کہ لوگ واہ واہ کہہ رہے ہیں, لیکن اندر اس کے دل میں نہیں اترا, اس کے ذریعے سے اس کا تخوہ نہیں پیدا ہوا, عمل میں کچھ اصلاح نہیں ہوئی, اللہ کا ڈر, خوف, انابت یہ کچھ بھی نہیں آیا, یہ ظاہری علم ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لکا او حجت علیکا, قرآن تیرے لیے حجت ہوگا یعنی تیرے لیے دلیل بن کر کے, پروف بن کر کے, سپورٹر بن کر کے آئے گا, ورنہ قرآن تیرے لیے تیرے خلاف میں, تیرے اپوزٹ میں جو ہے حجت بن کر کے, خلاف مخالف بن کر کے آئے گا. دیکھیے قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھنے والوں میں دو رقم کے لوگ ہیں, دو قسم کے لوگ ہیں, دو قسم کے لوگ ہیں. ایک قسم وہ ہے قرآن پڑھنے والوں کی کہ جن کے لیے قرآن ان کے اپوزٹ حجت ہو جائے گا, ان کے خلاف مخالف ہو جائے گا, اور ایک قرآن پڑھنے والے لوگ ہیں کہ جن کے قرآن کے پڑھنے سے ان کے دل میں اتر گیا, اندر پیوست ہو گیا, اور اس کے بعد انہوں نے اپنے قرآن کے اندر اتار لینے کے بعد اللہ کا تقویٰ, اخلاص, انابت, توکل علی اللہ, یہ سب چیزیں اس ان کے اندر آ گئیں, تو اس سے بڑھ کر کے اور اچھا آدمی کوئی نہیں. اللہ رب العالمین کی محبت اس کے دل میں آ گئی, اس کے دل میں اللہ کی محبت پیوست ہو گئی. تو علم میں بھی دو قسم کے ہیں, ظاہری اور باطنی, اس کو تقسیم کرتے ہیں. باطنی علم یہ ہے کہ جو علم ہم حاصل کر رہے ہیں قرآن اور حدیث کا, وہ ہمارے اندر سے, ہمارے اندر کے انسان کو سدھار دے, ہمارے اندر کے انسان کو سدھار کر کے جو ہے اس کو بگڑنے سے بچا لے, اچھے عمل کی اس کو ترغیب دے. تو یہ اصل علم ہے, ورنہ جو ہے ظاہری علم جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد قیامت کے قریب کچھ ایسے لوگ آئیں گے قرآن پڑھیں گے, یقرؤون القرآن لا یبلغ حناجرہم, قرآن پڑھیں گے لیکن ان کے حلق سے قرآن نیچے نہیں اترے گا. صحیح حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو لہٰذا ہمیشہ آدمی علم کے ذریعے سے اپنے نفس کو پاک کر سکتا ہے, علم حاصل کرے, اور اللہ رب العالمین نے جو ہے علم کے ذریعے سے انسان کو جو ہے علم نافع انسان کو ہمیشہ اللہ کی خشیت کی طرف لے جاتا ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا انما یخشی اللہ من عباده العلماء, بے شک بندوں میں سے علم والے ہی اللہ سے خشیت اختیار کرتے ہیں. قرآن مجید میں خشیت کا لفظ بھی آیا ہے, خوف کا لفظ بھی آیا ہے, اردو میں ترجمہ کریں گے تو ڈر ہی ڈر, فیئر ہی فیئر کریں گے, لیکن خشیت اور خوف میں فرق ہے. خشیت اور خوف میں فرق ہے. خشیت اللہ کی معرفت کے بعد آتی ہے, خشیت اللہ کی معرفت کے بعد آتی ہے, اللہ کی معرفت کے بعد آتی ہے, اور خوف یہ انسان کو جو ہے ایسی عام انسانوں کو بھی ڈر پیدا ہوتا ہے, تو وہ ڈر الگ چیز ہے اور وہ ڈر الگ چیز ہے, یہ دونوں میں فرق کرنا ہے. اللہ نے فرمایا انما یخشی اللہ کا لفظ استعمال فرمایا, اہل علم اللہ سے ڈرتے ہیں, اللہ کی معرفت رکھتے ہیں, وہ جنت کی معرفت, جہنم کی معرفت, آخرت کا یقین ہے ان کو, اس لیے وہ ڈرنا خشیت الہی کہلاتا ہے. خشیت الہی اعلیٰ ہے خوف الہی سے, خشیت الہی بڑھ کر کے ہے, علم کے ساتھ اس میں جو ہے خشیت ہوتی ہے. اور اسی لیے آدمی کو اپنے نفس کو پاک کرنے کے لیے آدمی کو اپنے دل کو بھی صاف کرنا پڑے گا. دلوں کے اعتبار سے تین قسم کے دل ہیں, اس کی بھی دلائل میں دے کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دلوں کی جو ہے قسموں کو بیان فرمایا. ایک دل قلب سلیم کا, ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے تزکیۃ النفوس کتاب میں ان قسموں کو بیان کیا ہے, میں اپنی جانب سے نہیں بول رہا ہوں, ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ علامہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دل انسانوں کے تین قسم کے دل ہیں, تھری ٹائپس ہیں. ایک دل سب سے اعلیٰ و عرفا ہے, وہ قلب سلیم ہے. اللہ نے اس کے بارے میں فرمایا سورہ شعراء میں یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. کل قیامت کے دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے کام آئیں گے. اس آدمی کو وہی کام آئے گا جو اپنے ساتھ میں قلب سلیم لے کر کے آئے گا. قلب سلیم جو لے کر کے آئے گا اللہ تعالیٰ, درست دل, اللہ کی اطاعت پر ہمیشہ جھک جانے والا دل, اللہ کی محبت سے بھرا دل, اللہ کی رضا کو حاصل کرنے والا دل, رسول کی محبت سے بھرا دل, ان کے احکامات کے پابند ہونے والا دل, ایسے دل کو قلب سلیم کہا گیا ہے جس کے اندر برائیاں نہیں, تکبر نہیں رہتا اس کے اندر, اس کے اندر جو ہے حسد نہیں رہتا, بغض نہیں رہتا, اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ہمیشہ متواضع اور منکسر المزاج دل قلب سلیم ہے. شرک سے اور بدعات سے دور صحیح العقیدہ دل قلب سلیم ہے.
अल्लाह के नबी अल्लाह ताला ने इसलिए फरमाया यौम ला यनफउ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाहा बिकल्बिन सलीम। कल क़यामत के दिन न माल न बेटे काम आएंगे, आदमी को काम आएगा तो उस आदमी को वही आदमी कामयाब होगा जो अल्लाह के पास सलामती वाला दिल लेकर के आएगा। सलामती वाला दिल सही अकीदा दिल है, अल्लाह की सही मारिफत, बिदअत से दूर, खुराफात से दूर, इस आदमी को जो है कामयाब हो जाएगा। ये आदमी कामयाब है और ये हमेशा अल्लाह की इताअत पर लगे रहता है, हमेशा अल्लाह की रज़ा को ढूंढता रहता है, अपने हर अमल में अल्लाह की रज़ा तलाश करता है कि मेरा रब मेरे कौन से काम से खुश हो जाएगा, मेरा रब मेरी कौन सी अदा से खुश हो जाएगा। ये कल्बे सलीम की कैफियत है। अल्लाह हम सबको कल्बे सलीम अता फरमाए ताकि हम सब क़यामत के दिन कामयाब होने वाले हो जाएँ। और एक दिल दूसरा कल्बे मुर्दा है, कल्बे मुर्दा मई मर गया सा दिल, बेजान दिल, ये दिल की क्या कैफियत है। ये दिल उसको क़यामत से जितना भी डराया जाए, अल्लाह के बारे में जितना भी बताया जाए, जहन्नम से कुछ भी उसको जो है डराया जाए, जन्नत की ख्वाहिश दिखाई जाए, कुछ भी नहीं सुनता। वो अपने नफसानी ख्वाहिशात में पढ़ करके उसका दिल मुर्दा हो चुका होता है, कोई भी दवा एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होता। ये गिज़ा है कुरान, ये अल्लाह के अहकाम, ये जन्नत की तरगीब, ये जहन्नम की तरगीब, इसके ज़रिए से उसे जगाने की कोशिश की जाते हैं तो कहते हैं कि इसका दिल तो मुर्दा हो चुका है, ये दिल मुर्दा हो गया है। अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसों में फरमाया दिल का जंग लग जाना क्या है। हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदमी जब गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक काला नुक्ता डॉट उसके ऊपर डाल दिया जाता है, जब वो तौबा कर लेता है तो मिटा दिया जाता है, तौबा नहीं करता तो और गुनाह करता है तो और डॉट, और एक डॉट, और एक डॉट, डॉट डॉट से भर भर करके उसका दिल काला हो जाता है, सियाह हो जाता है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे दिल को जंग लग चुका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयत पढ़ी कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इनके गुनाहों की वजह से इनके दिल जंग आलूद हो चुके हैं, ये तौबा की इनको तौफीक अब नहीं मिलने वाली है, ये मुर्दा हो चुके हैं इनके दिल। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस में हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मुर्दा दिल है। अल्लाह हम सबको अपने दिलों को, अपने ज़मीरों को, अपनी खुदी को, अपने सेल्फ को मुर्दा बनाने से बचाए, आमीन। और उसके बाद तीसरा दिल है दिले मरीज़, दिले मरीज़ ऐसा दिल, डिसीज़ लग गई है उसको, आईसीयू में एडमिट है, आईसीयू में एडमिट होने वाला हर आदमी मौत मौत मर कर के आता है, कुछ लोगों को दवाई लग जाती है तो अच्छा होकर के आ जाता है और कुछ लोग जो है मौत के मुँह से आगोश में चले जाते हैं, डेड बॉडी आती है। दिले मरीज की भी कैफियत ही है कि इसके ऊपर दो अंसुर गालिब आते हैं। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इसके ऊपर दो अंसुर गालिब आते हैं, कभी नेकी करने की तड़प उसके अंदर आ जाती है तो आहिस्ता आहिस्ता वो नेकी में मिल करके जो है हेल्थी हैट हो जाता है, सेहतमंद दिल बन जाता है। लेकिन वही दिल जब उसकी जो है कुरान की ग़िज़ा से, अल्लाह की कुरान मजीद के ज़रिए से ग़िज़ा, अल्लाह के अहकाम की ग़िज़ा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की ग़िज़ा, नसीहत से उसको ग़िज़ा दी जाती है। उसे ग़िज़ा क्या दी जाती है, कोई टैबलेट वगैरह नहीं है, दिल मरीज़ को सुधारने के लिए अल्लाह का कलाम है। अल्लाह के कलाम पढ़ करके उसको जो है सुनाया जाता है, डराया जाता है, वो डर करके बुराइयों से दूर हो जाता है तो वो बीमार दिल भी सेहतमंद बन जाता है। अगर उसने ग़िज़ा को कबूल कर लिया तो वो सेहतमंद हो गया, सेहतमंद दिल हो गया, सेहतमंद बनते बनते कल्बे सलीम तक भी पहुँच सकता है। इसकी मौत की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर उसी ने दवाई कड़क तलख है समझ करके दवाई इस्तेमाल नहीं किया, ग़िज़ा इस्तेमाल नहीं किया, रूहानी ग़िज़ा नहीं पहुँचाया अपने दिल को, रूहानी ग़िज़ा अपने दिल को नहीं पहुँचाया तो आहिस्ता आहिस्ता वो दिल अब मौत के करीब हो जाता है, उसके बाद डेड हो जाता है, डेड हो जाता है। मरीज़ के अंदर दो तरफ के अंसुर गालिब आते हैं। फरिश्तों के अंसुर जब गालिब आता है, इताअत करता है तो फरिश्ते उससे सपोर्ट में बन जाते हैं, लेकिन शैतान की बात सुनने लग जाता है, दुनिया की मोहब्बतों में आ जाता है, अल्लाह को भुला देता है, रसूल को भुला देता है, अपने मकसद को ज़िंदगी में आने के भूल जाता है, कोई नसीहत कबूल नहीं करता, दूर से नज़दीक से उसे कोई अल्लाह की नसीहत की जाती है तो हर नासे की नसीहत का इनकार कर देता है, तो वो गोया कि ग़िज़ा लेने के लिए तैयार नहीं है, वो ग़िज़ा लेना नहीं चाहता है, वो मर जाता है, वो मरीज़ दिल भी जो है मौत के आगोश में चला जाता है। तो लिहाजा इंसान के दिलों की तीन किस्में हुई, एक कल्बे सलीम, एक मुर्दा दिल, एक जिंदा, एक सलीम सलामती वाला दिल, एक मुर्दा दिल और एक मरीज़ दिल। हम सब में अक्सर के दिलों को जो है टटोला जाए अपने आप को तो बहुत से लोगों के दिल मरीज़ हैं। हम अल्लाह की इताअत में जितना ज़्यादा बढ़ेंगे उतना हमारा दिल सेहत की तरफ बढ़ेगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जो है इन्हें
हर चीज़ की मोहब्बत से अल्लाह की मोहब्बत को गालिब करने की कैफियत हमारे अंदर पैदा होगी। तो जो आदमी बरादरान इस्लाम, दो चीज़ें इंसान को जहन्नम तक ले जाती हैं, दो चीज़ें इंसान को जहन्नम तक ले जाती हैं, जिसको बहुत सारे उलमा ने बड़े ही खुलासे के साथ बयान किया है, पूरे शरीयत का मुताला किया जाए तो दो चीज़ें पॉइंट आउट होती हैं। वो एक चीज़ क्या है, अशुबहात, अकीदे में बहुत सारे गड़बड़ियाँ, डाउट्स, अल्लाह के बारे में डाउट, रसूल की रिसालत, खबर के अजाब के बारे में डाउट, और इसी तरह जन्नत और जहन्नम के बारे में डाउट, शुबहात में पड़ जाता है। ये बीमार दिल क्या हो जाता है, शुबहात में पड़ जाता है, शुबहात में पढ़ पढ़ करके ऐसा हो जाता है कि उसको जो है निकल कर आना मुश्किल है। आदमी कभी भी इल्म हासिल करेगा, खाल अल्लाह व खाल रसूल की तालीम हासिल करेगा तो उसका दिल जिंदा हो जाएगा, उसका ज़मीर जाग उठेगा और वो अच्छे बुरे की तमीज़ उसके अंदर पैदा होगी। लेकिन जब वो शुबहात में पड़ेगा, शुबहात में पड़ेगा तो वो दूर तक चला जाएगा, गुमराही में चला जाएगा। और शहवात, अशुबहात दूसरी चीज़ है, अशहवात इंसान की नफ्सानी ख्वाहिशात, अपनी इंसान की ख्वाहिश, इंसान को नफ्सानी ख्वाहिशात ही जो है इंसान को गुमराह कर देती हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने नफ्सानी ख्वाहिशात को जो है तर्क करने का बार बार अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जो है जिक्र फरमाया कि तुम जो है नफ्सानी ख्वाहिशात में मत पढ़ो, तुम मुझे अपना इलाह समझो, नफ्सानी ख्वाहिशात को अपना इलाह ना बना लो। अफराइत मन इत्तखज़ा इलाहु हवाहु व अज़ल्लहु अल्लाहु अला इल्मिन व खतम अला क़ल्बिही, अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम उस आदमी, क्या तुमने उस आदमी को देखा जिसने अपनी नफ्सानी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया, अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना लिया। तो लिहाजा हम नफ्सानी ख्वाहिशात से दूर रहेंगे तो हमारा नफ्स पाक हो जाएगा। नफ्सानी ख्वाहिशात से दूर रहने के लिए तौबा और इस्तिग़फ़ार कसरत से करना है, अल्लाह से ज़्यादा करना है। और इसी तरह उसकी चार वजूहात बताई हैं इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कि ज़्यादती कलाम, ज़्यादती अक्ल व शुरब, ज़्यादती इख्तिलात, इसकी वजह से जो है इंसान जो है गुमराही में चले जाता है। ज़्यादती कलाम, बहुत ज़्यादा बोलता है तो गलतियाँ ज़्यादा होती हैं। उमर बिन खत्ताब ने फरमाया रज़ी अल्लाह अन्हु, मन कसर कलाम हो कसर गलत हो, जिसकी बातें ज़्यादा हो गई उसके मिस्टेक ज़्यादा हो गए, ज़्यादा बकबक करने वाला, बकवास करने वाला, मिस्टेक्स उसके ज़्यादा हो जाते हैं। इसीलिए कसरत कलाम से जो है रोका गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुड जो है बिहेवियर में से ये बताया गया कि आप खलीलुल समत, हमेशा जो है हमेशा साइलेंट पर्सनैलिटी वाले थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खामोश ज़्यादा रहा करते थे। और ज़्यादती अक्ल व शुरब, ज़्यादती अक्ल व शुरब भी इंसान के लिए जो है उसकी रूहानी और तज़किये में रुकावट बनने वाली है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भरने वाली सबसे बड़ी थैली ये पेट है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बुरी चीज़ भरने वाली ये पेट है, शर्रु विआ कहा इसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में। और फरमाया एक आदम के बेटे के लिए, एक मोमिन के लिए चंद लुकमे काफ़ी हैं, चंद लुकमे काफ़ी हैं जो उसकी पीठ को खड़ा कर सकें। और उसके बाद एक और हदीस में फरमाया मोमिन हमेशा पेट भर करके नहीं खाता, मोमिन एक हिस्सा खाने के लिए, एक हिस्सा पीने के लिए, एक हिस्सा सांस लेने के लिए, सांस का हिस्सा भी खाने से भर दिया बीमारी का शिकार हो जाओगे। ज़्यादा बीमारियाँ आज खाने की कसरत से हो रही हैं। आप अफ्रीका में जाकर के देखो भूख से लोग मर रहे हैं, कोई बीमारी नहीं, शुगर नहीं, बेपिन बीपी वगैरह कुछ भी नहीं। कसरत अक्ल व शुर्ब से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी की पढ़ेंगे तो हम मालूम होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी पेट भर के अपने खाना नहीं खाए। तो इसका मतलब ये है कि मस्जिदों में आए तो पेट भर खाने से भी लोग रोकते हैं, कैसे मौलाना लोग हैं ये, ऐसा बोलेंगे। अल्लाह के नबी की अहादीस है कि इंसान खाना है, कसरत से खाने से उसके जिस्म को भी नुकसान है। आज के डॉक्टर्स ये तिब्बे नबवी को अपना चुके हैं कि जो है लिमिट से खाओ बीमार कम पड़ोगे, कसरत से खाओगे तो ज़्यादा बीमारियाँ आ जाएंगी। कसरत अकल व शुरब से जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है मना फरमाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन की जो है कैफियत बता दी कि जो है वो कैसे खाता है, उसके खाने का ढंग कैसे होता है, उसका कैसे मेथडोलॉजी होती है ईटिंग एंड ड्रिंकिंग के अंदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बता दिया है। तो इंसान को चाहिए कि जो है वो अपने नफ्स के ताबे ना बनाए। जो आदमी अपने नफ्स को अपने ताबे बना लेगा तो जो है उसके उसका इमाम नफ्स उसका हो जाएगा, और ख्वाहिशात उसकी गाइड बन जाएंगी, और जिहालत उसका ड्राइवर हो जाएगा, और गफलत उसकी सवारी हो जाएगी। अब कहाँ अंजाम को पहुँचेगा, जहन्नम में ले जाकर के नफ्स तुम्हें छोड़ देगा, जहन्नम में ले जाकर के नफ्स तुम्हें छोड़ देगा। तो इसलिए कसरत से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि ए अल्लाह हम सबको ये रियाजत और ये सौम, ये सलात, ये क़ियामुल लैल का तूल, इससे हमें नफ्स को मारने और नफ्स को तज़किया करने का एक ज़रिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। अल्लाह हम सबको अपने नफ्सों को तज़किया करने के अल्लाह तौफ़ीक़ इनायत फरमा।
اپنے نفسوں کو ہر قسم کی برائی سے، اور اللہ تیری محبت سے کسی اور کی محبت ہمیں غالب آ جائے، اس سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں۔ الہ العالمین، ہمیشہ تیری محبت ہمیں اپنے دلوں پر غالب رکھنے، اپنے ضمیر پر، اپنے خودی پر، اپنے اندر کے انسان کو اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ سدھارنے اور اس کو تیری طرف لے جانے، تیری طرف رجوع ہونے کی، رجوع پیدا کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرما۔ الہ العالمین، ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، جو قرضوں میں مبتلا ہیں اللہ ان کے قرضوں کو تو غیبی مدد کے ذریعے سے پورا فرما دے۔ الہ العالمین، جن نوجوان بہنوں کے بیاہ اے اللہ جہیز کی لعنتوں کی وجہ سے رک چکی ہیں، اے اللہ ان کے بیاہ کا انتظام تو فرما دے۔ اے اللہ، جو بھی بے روزگار نوجوان ہیں اے اللہ ان کو روزگار پر لگا دے، اے اللہ ان کو محنت کرنے اور اسی طرح کثرت اختلاط سے بچنے کی اللہ توفیق دے۔ آج کے نوجوانوں کے، مسلم نوجوانوں کا سب سے بڑا المیہ کثرت اختلاط، بیکار کی گپ شپ ہے، اللہ اس سے بھی نفس انسان کا بیمار ہو جاتا ہے۔ ابن القیم نے آج سے 750 سال پہلے یہ بات کہی ہے، کثرت اختلاط سے جس کا کوئی فیض نہیں، جس کا کوئی فیض نہیں، فائدہ نہیں، اس سے جو ہے ایسے اختلاط سے، ایسے میل جول سے، ایسے صحبت سے، ایسے جوڑوں سے اللہ ہمارے مسلم نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ بچا لے۔ اے اللہ ان کو فائدے والی چیزوں کی طرف رغبت کرنے والا بنا، اے اللہ دین میں بھی فائدہ ہو یا دنیا کا کوئی فائدہ ہو، ایسا کام کرنے کے اللہ توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه تعالى جواد کریم الملک البر الرؤوف الرحیم۔